पसंद से छोटी बड़ी किसी भी साइज से बना सकते हैं। आप इसको खाना खाने के बाद खा सकते हैं। ये खाने में भी बहुत टेस्टी है और हेल्थी तो बहुत ही ज़्यादा है। आपको कफ कोल्ड से बहुत ही, खाने से बहुत ही राहत मिलेगी। आप इसको घर पर जरूर बनाएं और मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर बताएं आपको ये कैसी लगी। बहुत ही बढ़िया है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक कीजिए और मेरे इस चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू। मैंने 200 ग्राम गुड़ लिया है। इसको मैंने रफली क्रश कर लिया है और एक चुटकी हम इसमें काली मिर्च डालेंगे। ये तुलसी के पत्ते हैं जिसको मैंने धो के अच्छे से पोंछ लिया है और इसको मैंने रफली क्रश कर लिया है। और ये जिंजर पाउडर है। ये बहुत ही इजीली आपको मार्केट में मिल जाता है। इसको सौंठ भी कहते हैं। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप जिंजर का जूस भी निकाल सकते हैं। जिंजर को छीलकर अच्छे से कद्दूकस करके कपड़े से छान लेंगे तो इसका जूस भी निकल आएगा। बहुत ही इजी है ये बनाना और बहुत ही हेल्थी है ये खाना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। देखिए, सबसे पहले हम गुड़ को मेल्ट करते हैं। आप गैस फ्लेम लो पर ही रखिएगा। जैसे ही गुड़ मेल्ट हो जाएगा तब हम इसमें सारे इंग्रेडिएंट डाल देंगे और इसको हम थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे। जब ये ठंडी हो जाएगी तब हम इससे कैंडी बनाएंगे। अभी ये मेल्ट हो रही है। आप इसको क्रश कर लेंगे तो ये बहुत जल्दी से मेल्ट हो जाती है। देखिए, गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब इसके अंदर हम ये सौंठ पाउडर डाल देंगे। जिंजर पेस्ट है ये और तुलसी के पत्ते। तुलसी खांसी जुकाम के लिए बहुत ही हेल्दी है हमारी सेहत के लिए। तो इसको अब हम इसके साथ मिक्स कर देंगे। और काली मिर्च कफ कोल्ड के लिए बहुत ही अच्छी है। मैंने इसमें पाउडर लिया है ताकि बच्चे आराम से इसको खा सके। बस इसको हम एक बार अच्छे से मिला देंगे। आप 1 से 1 मिनट के लिए इसको इसी में ही पका लीजिए ताकि जिंजर का जो पेस्ट है वो बहुत ही बढ़िया सा इसमें फ्लेवर आ जाए और तुलसी का भी। अच्छे से हम इसको थोड़ी सी देर के लिए पका लेंगे। फिर हम गैस फ्लेम बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने देंगे। जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाएगा तब हम इससे छोटी छोटी सी कैंडी बना लेंगे। लीजिए, वो ठंडा हो गया था। मैंने उसे छोटी छोटी सी ऐसी कैंडी सी बना ली है। आप अपने साइज से छोटी बड़ी कोई भी बना सकते हैं। आप इसको बनाकर जरूर रखें और सर्दियों में खाएं। आपको खांसी जुकाम बिल्कुल भी नहीं लगेगा और बहुत ही इजी रेसिपी है। बहुत जल्दी बन जाती है। आप इसको घर पर जरूर ट्राई कीजिए और मुझे बताएं आपको ये कैसी लगी। और मुझे